Hello and welcome to Clarity for UPSC. I am Dr. Shivan, and in this video we are going to be talking about geography for UPSC Civil Services. Now, geography has many options. You can go for NCRT, you can go for GC Leong, you can go for PMFIS. In this video, I will break down all of these options for you, what you need to do. I will also show you my own notes and tell you where you can get them. Okay, let's get started. सबसे पहले geography को हम parts में divide करेंगे. There is physical geography, human and economic geography, Indian geography and mapping. In charon ke liye you need a different approach and probably some different sources as well. So we'll consult that. Okay, let's start with physical geography. Now physical geography has three main components: geomorphology, oceanography and climatology. Abhi kaafi concepts based topics hain teeno hi. Theek hai, so if you know the concepts you can get all the questions right. Ratne ki bilkul zarurat nahi hai. So what is my recommendation? You go for the physical geography NCRT. Okay. Aap NCRT hai class 11th ki physical geography ki, you do that. And along with that you read GC Leong. This is what I had followed. But GC Leong mein landforms pe 4-5 chapter hai. Ye wale mat padna. Because landforms UPSC poochha hi nahi hai 10 saal se. Right. So if they have not asked landforms in such a long time, you don't need to go for GC Leong ke landforms ke chapters. Right. So just do this and this and combine them to make notes, and I'll show you how you can make notes for this. Okay, if you don't want to do these two things, you can go for PMFIS. Yahan pe you will find consolidated these two things, but it's slightly lengthy. Other than that, ab dekho concepts hamesha book padh ke samajh nahi aate. You will need help from YouTube, and on YouTube you just search, for example, how are cyclones formed, agar aap cyclones padh rahe, and you will get the idea. Iske ilawa Raj Tanil ma'am has taught very very well on Mrunal Sir's YouTube channel, so you can look at that as well. Other than that, please add previous year questions. If you add previous year questions, you will see so much repetition that this topic of geography will be sorted. And sabse important topic hai ye. The NCRT here I'm mentioning is class 11th ki NCRT on physical geography, world physical geography, Indian hum aage dekhte hain. All right, okay. Now let's talk about the repetition and previous year questions. So in 2013, they asked naming of cyclones. In 2014, they asked why tropical cyclones are confined to South China Sea, Bay of Bengal and Gulf of Mexico. In 2015, they asked why there are no cyclones in South Atlantic and Southeast Pacific. And in 2020, they asked the difference, they did not mention it, but sort of the difference between tropical and temperate cyclones. So as you see here, cyclone is a very, very important topic. So if you've done your PYQs well, ये सारी चीजें आप कवर वैसे ही कर ही लोगे. राइट, फिजिकल ज्योग्राफी इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. अगर आपको ये कंसेप्ट आ गए, मोस्ट ऑफ योर ज्योग्राफी इज सॉर्टेड. मूविंग ऑन, नाउ हाउ टू मेक नोट्स. लाइक आई टोल्ड यू, मैंने जीसी लियोंग के साथ आई हैड स्टडीड द एनसीईआरटी. राइट, नाउ दीज टू बुक्स, कंबाइनिंग देम कैसे नोट्स बनाते हैं, आई विल शो यू दैट लाइव. दीज आर माई नोट्स. एनसीईआरटी का चैप्टर 3, इंटीरियर ऑफ द अर्थ. स्टार्ट विद डायरेक्ट सोर्सेज, इनडायरेक्ट सोर्सेज, ये बिल्कुल एनसीईआरटी से है. और देखो, जो जो मुझे लगता था कि एमसीक्यू के लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, दोज थिंग्स आई हैव रिटन विद रेड. राइट, नाउ दिस आर डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट सोर्सेज. ग्रेविटेशनल फोर्स, नाउ दिस इज अ लिटिल इनसाइट फ्रॉम जी सी लियोंग कि ग्रेविटी एनोमली क्या होती है. दिस इज ऑल्सो गिवन इन द एनसीईआरटी बट नॉट एक्सप्लेन दैट वेल. देन देर इज अर्थक्वेक. नाउ अर्थक्वेक इज अ कॉन्सेप्ट जो मेन्स के सिलेबस में भी मैंशनड है, एंड इट्स प्रिटी इंपॉर्टेंट. तो अर्थक्वेक को आई स्टडीड फ्रॉम बोथ जी सी लियोंग एंड एनसीईआरटी, और दोनों को मिला के आई मेड नोट्स. राइट, सो देन वी टॉक्ड अबाउट कि अर्थक्वेक की वेव्स क्या होती हैं, एस पी एन सर्फेस वेव, दिस इज गिवन इन द एनसीईआरटी. बट देर आर सम पॉइंट्स हियर विच आर ओनली गिवन इन जी सी लियोंग. राइट, तो दोनों को मिला के यू पुट देम टुगेदर इन वन नोट. राइट, जैसे यहाँ पे पी वेव और सर्फेस वेव का फर्क बताया हुआ है. देन वी कैन टॉक अबाउट शेडो जोन्स. दिस डायग्राम इज डायरेक्टली फ्रॉम द एनसीईआरटी. And again, of course, GC Leong has also been integrated. कि जैसे angles of earthquake wave से हमें क्या पता चलता है, जहाँ S wave के shadows होने, what does that tell us about the interior of the earth, etc. etc. ये चीज़ें GC Leong में हैं. Then types of earthquakes, depth, how earthquakes happen due to tectonic plates converging. और अभी ये important भी हो गया इस साल, especially due to the recent unfortunate earthquake in Syria and Turkey. तो अब देखो, ये tectonic plates, now this thing is something I added from YouTube. Right, YouTube से मैंने ये समझा कि how subsidence leads to earthquakes. तो तीन तीन चीज़ों को combine करके you can make your notes. This is from the NCRT. Then we go to tsunami.
ना सुनामी बहुत अच्छे से दिया है एन जी सी लियोंग, एन सी आर टी में उतना अच्छा नहीं है, राइट। तो अगेन यू कैन कंबाइन दोज टू थिंग्स, काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी का रिलेशन इन सुनामी, एंड सी ए लिटिल बिट ऑफ यूट्यूब, एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग है बिकॉज इट्स वेरी कंसेप्ट बेस्ड, राइट। तो आपको जब कंसेप्ट समझ आता है तो यू अंडरस्टैंड। अब बात करते हैं मेजरमेंट ऑफ अर्थक्वेक, ये भी एन सी आर टी में दिया है, मरकैली स्केल, रिक्टर स्केल एंड हाउ दे आर डिफरेंट। ये जीरो से क्यों स्टार्ट होता है और मरकैली स्केल वन से क्यों स्टार्ट होता है, दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इफ यू नो द आंसर राइट इन द कॉमेंट्स। देन इंटीरियर स्ट्रक्चर, दिस इज समथिंग दैट्स गिवन इन जी सी लियोंग वेरी वेल, ओके, एस एन पी वेव्स की एनालिसिस। देन दीज डिसकंटिन्यूटीज, दीज आर नॉट मैंशनड इन एन सी आर टी, तो दिस यू हैव टू डू फ्रॉम यूट्यूब। आप यूट्यूब पे स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ गूगल करो, इंटीरियर स्ट्रक्चर, यू विल सी के ये डिसकंटिन्यूटीज हैं, राइट, कॉन्राड, मोहरोविसिच एक्सेट्रा। तो एंड यहाँ पे दिस स्मॉल निमोनिक ऑल्सो, तो थिंग्स लाइक दिस, एंड दिस इज अ डायग्राम डायरेक्टली फ्रॉम जी सी लियोंग। तो डायग्राम्स बना के यू मेक नोट्स, सिंस देर आर टू सोर्सेज, ना आप एंड में एक सोर्स से रिवाइज नहीं कर पाओगे ना। जैसे वॉल्केनिज्म, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, वॉल्केनोज पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो एन सी आर टी में भी है एंड जी सी लियोंग में भी है, दिस डायग्राम इज डायरेक्टली फ्रॉम जी सी लियोंग, ठीक है। एंड यू कैन मेक दोज डायग्राम्स योर सेल्फ, एंड यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी हैं, जैसे ये एग्जाम्पल ऑफ फेकोलिथ इन गॉर्डन हिल ऑफ इंग्लैंड, दिस इज ऑल्सो फ्रॉम जी सी लियोंग, बट ऑब्वियसली देर आर सम पार्ट्स फ्रॉम एन सी आर टी एज वेल। एंड इफ यू डू दीज टुगेदर यू विल गेट एन आइडिया, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन बेसिक एंड एसिडिक मैग्मा, राइट। देन टाइप्स ऑफ वॉल्केनोज, इसमें मुझे लगता है क्वेश्चन इज पेंडिंग, एंड दे आस्क्ड इन 2021 मीन्स व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ वॉल्केनोज एंड वेयर हैव रीसेंट वॉल्केनिक इरप्शंस हैपेंड। सो आई एम श्योर प्रीलिम्स में इस टाइप का क्वेश्चन एसिडिक और बेसिक वॉल्केनो और उनके डायग्राम्स पे आ सकता है, एंड दीज एग्जाम्पल्स एटना, फ्यूजियामा, चेम्बर्स आरो, दीज आर गिवन इन जी सी लियोंग वेरी वेल। सो वंस यू डू दैट, वंस यू मेक दीज नोट्स एंड यू क्लासीफाई, यू विल रियलाइज दैट लाइक दोनों को मिला के इट्स वेरी इजी टू स्टडी, एंड द कॉन्सेप्ट्स दैट यू डोंट नो दोज यू कैन डू फ्रॉम यूट्यूब, ओके। सो फिजिकल ज्योग्राफी इज सॉर्टेड, नाउ लेट्स टॉक अबाउट ह्यूमन एंड इकोनॉमिक ज्योग्राफी। ह्यूमन एंड इकोनॉमिक ज्योग्राफी में देखो चार पांच चीज़ें हैं, रिसोर्सेज, क्लाइमेटिक रीजन्स, इंडस्ट्री, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी एंड क्वार्टरनरी, ह्यूमन डेवलपमेंट, एच डी आई, पॉपुलेशन एक्सेट्रा एंड ऑफकोर्स पॉपुलेशन। अब इसमें क्या है, देर इज अ लॉट ऑफ ओवरलैप विद इकोनॉमी, इकोनॉमी में भी बहुत सिमिलर चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, तो मैं प्रेफर करता था कि मैं इसे इकोनॉमी से पढूं, क्योंकि इकोनॉमी ज़्यादा अपडेटेड होता है, एनसीईआरटी उतनी फ्रीक्वेंटली अपडेट नहीं होती। तो मैं मृणाल सर के नोट्स में आई थिंक जो पिलर सिक्स है दैट इज अ लॉट ऑफ कॉन्सोनेंस विद ज्योग्राफी, तो मैं वहाँ से पढ़ लेता था। देन आई यूज टू गेट बैक टू ह्यूमन एंड लाइक सम पार्ट ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी की मैं एनसीईआरटी पढ़ता था। बट द मेन इंपॉर्टेंट पार्ट हियर इज दिस, रिसोर्सेज ऑफ इंडिया एंड रिसोर्सेज ऑफ द वर्ल्ड। इसके लिए आई हैव रेफर टू राजतानिल मैम लेक्चर्स ऑन यूट्यूब एज वेल एज द एनसीईआरटी फ्रॉम ह्यूमन ज्योग्राफी, और इससे हर साल दो क्वेश्चन आते हैं, ट्राई डूइंग दैट थ्रू मैप्स, आई थिंक दैट विल बी रियली हेल्पफुल, ओके। ऑलराइट, नाउ लेट्स टॉक अबाउट मैपिंग। मैपिंग देखो यार, आई थिंक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ ज्योग्राफी, अगर 15 क्वेश्चन आते हैं ज्योग्राफी में तो एटलीस्ट 7 आर वेरी क्लोज टू मैप्स। मैप्स कैसे करने हैं, सो देयर इज वर्ल्ड मैपिंग, जिसमें हम पूरे वर्ल्ड का देखते हैं कि गल्फ रीजन फॉर एग्जांपल, साउथ चाइना सी रीजन, मेडिटेरेनियन रीजन, ये सबसे इंपॉर्टेंट रीजन्स हैं। तो इनको कहाँ से करना है, यूट्यूब पे देर आर गुड वीडियोस रिगार्डिंग दिस। इफ आई गेट टाइम आफ्टर 15th अप्रैल आई विल डू इट ऑन यूट्यूब, एंड बिफोर यू राइट इन द कमेंट्स आई एम नॉट सेइंग अफोर्डेबल, आई एम सेइंग यूट्यूब, राइट। सो आई विल डू इट ऑन यूट्यूब बट ओनली इफ आई गेट टाइम, नो प्रोमिसज येट। बट पी वाई क्यू जरूर देखना, बहुत रेपिटेशन होता है, मेडिटेरेनियन से दे हैव आस्क्ड क्वेश्चन 4 times। Now, if you don't want to wait for me to do it on YouTube or you don't want to see lectures, there's a beautiful way you can do it. You relate it with international relations. ठीक है, आई आर की PT365 जब रिलीज होगी उसके एंड में देर इज अ टॉपिक कॉल्ड प्लेसेज इन न्यूज। एनवायरमेंट की PT365 जब रिलीज होगी उसमें ज्योग्राफी में दे विल बी प्लेसेज इन न्यूज, ओके। एंड दोनों को मिला के लाइक यू डू दिस एंड दिस एंड यू विल बी एबल टू कवर मोस्ट ऑफ द प्लेसेज इन न्यूज, आपका हो जाएगा, राइट, ओके। अब जैसे ये एक क्वेश्चन है जो इस साल मैपिंग में आया था, दिस इज व्हाई आई एम टेलिंग यू दैट यू हैव टू रिलेट आईआर एंड मैपिंग। ये क्वेश्चन आया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ टर्किक स्टेट्स पे। नाउ मान लो मैंने इसका मैप कभी नहीं देखा, बट इफ आई नो आईआर आई कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन। आर्मेनिया एंड अजरबैजान रिसेंटली फॉट अ वॉर, सो क्लियरली दे कैन नॉट बी इन द सेम ऑर्गेनाइजेशन टुगेदर, राइट। तो जहां जहां 1 and 2 है वो आप एलिमिनेट कर दो, फर्स्ट ऑप्शन इज गॉन, ओके। फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा आउट हो गया। नाउ अब देखो यार, अगर टर्किक स्टेट्स की बात है
तो आई थिंक इवन यू कैन रियलाइज एंड आई डोंट हैव टू एक्सप्लेन दिस जियो पॉलिटिक्स टू यू कि क्रोएशिया और रोमानिया का टर्किक स्टेट्स में होने का विच आर प्राइमरली गोइंग टू बी ऑब्वियसली इस्लामिक कंट्रीज इट्स वेरी डिफिकल्ट दैट क्रोएशिया एंड रोमानिया आर पार्ट राइट. तो अब देखो एंड इट्स ऑब्वियसली लाइकली कि अजरबैजान एंड उज्बेकिस्तान एंड आर्मेनिया कैन बी पार्ट्स. दीज टू कैन नॉट बी टुगेदर बट इनमें से एक तो होना जरूरी है ना राइट. तो अब अगर हम देखें यहाँ पे दे आर ऑप्शंस 2 and 5 जहाँ पे आपको क्रोएशिया रोमानिया दिखे 3 and 4 वो आप एलिमिनेट कर दो. उज्बेकिस्तान के चांसेस ज़्यादा हैं एंड दिस इज द आंसर. नाउ आई एम नॉट सेइंग दिस विल वर्क एवरी टाइम बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि अगर आपको IR की नॉलेज है तो भी आप मैपिंग के क्वेश्चंस कर सकते हो. और अगर आपको मैपिंग की नॉलेज होती यू विल रियलाइज दैट क्रोएशिया इज वेरी फार फ्रॉम आर्मेनिया एंड अजरबैजान एंड टर्की राइट. तो ऑब्वियसली इट्स वेरी अनलाइकली दैट क्रोएशिया विल बी अ मेंबर ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन. तो दोनों चीज़ें काफ़ी रिलेटेड हैं आपस में. तो इफ़ यू आर डूइंग देम डू देम टुगेदर. ओके नाउ लेट्स टॉक ऑफ इंडियन ज्योग्राफी. इंडियन ज्योग्राफी के भी मोस्ट क्वेश्चंस मैपिंग पे आते हैं. इसमें रिवर्स ड्रेनेज एंड माउंटेन रेंजेस दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स एंड ऑफ कोर्स यू नीड टू ओवरलैप दिस विद एनवायरनमेंट. एनवायरनमेंट का मैंने आपको पहले भी एक मैप दिखाया है. ट्राई एंड मेकिंग दैट मैप जिसमें सारी रिवर्स एंड नेशनल पार्क सब कुछ साथ में है. PMFIS की वेबसाइट पे आपको उसकी एक लिस्ट मिल जाएगी नेशनल पार्क्स की अलग रामसर साइट्स की अलग एक्सेट्रा एक्सेट्रा. टाइम आई नो बहुत टाइम कंज्यूमिंग काम है 2-3 दिन लगते हैं बट इफ़ यू डू इट इट्स रियली हेल्पफुल. इंडियन ज्योग्राफी में इसके अलावा जो पार्ट है यू कैन जस्ट डू फ्रॉम इंडियन ज्योग्राफी की जो NCERT है. यू कैन रीड अबाउट फिजियोग्राफिक डिविजन्स एंड ड्रेनेज एक्सेट्रा एक्सेट्रा. उससे काम चल जाना चाहिए. ओके नाउ लेट्स टॉक अबाउट ज्योग्राफी फॉर मेंस. फिजिकल ज्योग्राफी जब आप मेंस के लिए करो तो एनवायरमेंट और डिजास्टर मैनेजमेंट साथ में करना है राइट. जैसे इस साल इन मेंस 2022 दे आस्क साइक्लोन वार्निंग कोड्स. ओके कि क्या क्या साइक्लोन वार्निंग कोड्स होते हैं. डायरेक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट का क्वेश्चन है बट दे आस्क्ड इट इन GS1. एंड भाई मैं आपको कह रहा था देखो साइक्लोन इज एन इंपॉर्टेंट टॉपिक. आप चेक करना मेंस 2022 में ऑल्सो दे हैव आस्क्ड अबाउट साइक्लोन राइट. तो बट इट वॉज अ डिजास्टर मैनेजमेंट क्वेश्चन. सो डू दीज 3 things टुगेदर एंड ऑफकोर्स PYQ रेपिटेशन अगेन साइक्लोन वॉज आस्क्ड दिस ईयर. ह्यूमन एंड इकोनॉमिक ज्योग्राफी के लिए मुझे अच्छा कोई सोर्स नहीं मिला. सो आई यूज टू गो फॉर ओनली IAS प्रहार. डिसेंट होता था कोई खराब नहीं है. इट इज़ रिलीज आफ्टर द प्रिलिम्स. तो जब आपका प्रिलिम्स हो जाए आफ्टर दैट यू कैन रीड दिस. इससे मोस्ट ऑफ द काम इज डन थ्रू दिस एंड ऑफकोर्स PYQs एंड यू कैन इंटीग्रेट विद इकॉनमी. जैसे कभी कभी 2021 में जब मैंने मीन्स दिया था आई रिमेंबर दे हैड आस्क्ड कि इंडिया में जो माइनिंग सेक्टर है वाई इज इट नॉट टेकिंग ऑफ राइट. तो दिस ऑब्वियसली दिस हैज सम इकोनॉमिक रीजंस एज वेल. So you can go for both these things together, right? Okay. Now let's come to focus rewards. Firstly, thank you for watching till the end. Notes, जो मैंने इस वीडियो में दिखाए हैं, they are uploaded on the Telegram channel, not group, right? And the link is in the description. You can download from there. Now let's talk about the elephant in the room, environment. Firstly, I'd just like to thank all of you for the immense gratitude that you have shown me. And the trust that you have placed in me. Already more than 300 students have enrolled for my science and tech course. I never expected that you will show me so much gratitude. But I also realized that there were some issues with regards to affordability. And I got so many comments and requests saying that, you know, you also want me to teach environment. So ab iska solution kya hai? Iska solution hai that I give you a course on environment as well and give you a very favorable term with regards to that at no extra cost. Just wait for 2-3 days. I will make an announcement soon and I hope all your concerns regarding this will be addressed very, very soon. So I hope I can help you with environment as well. Thank you for watching and I'll see you in the next one.